فریش، دل نشین، صبح روشن ہے بہترین، برکھا کے ساتھ رہو، کہکشاؤں کا حسن، نیا زمانہ نئی صبح و شام، نیا انداز نئی طرح، کیونکہ خوبصورت ہے زندگی کے رنگ۔ السلام علیکم ناظرین، آپ کی ہوسٹ ڈاکٹر عبا آپ کو زندگی کے رنگ میں بہت بہت خوش آمدید کہتی ہوں اور امید کرتی ہوں آپ لوگ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے اور انجوائے کر رہے ہوں گے یہ جو جاتے جاتے واپس ہماری سردیاں آئی ہیں اس کو، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی صحت کا خیال رکھ رہے ہوں گے اور آج ہمارا شو دیکھ رہے ہوں گے، کیونکہ آج ہمارے شو میں بڑے خاص رنگ موجود ہیں۔ پاکستانی سنیما کی بات کروں، پاکستانی سنیما ریوائول کی بات کروں، تو فور دا لاسٹ کپل آف ایئرس بہت زبردست موویز بن رہی ہیں، بہت اچھی، یعنی ہر ٹاپک پہ سینسٹیو ٹاپکس بھی لیے جا رہے ہیں، انٹرٹینمنٹ پہ بھی بن رہی ہیں، کامیڈی بھی بن رہی ہیں، اور جتنے ساتھ ساتھ اس کے اندر نئے چہرے انٹروڈیوس کرائے جا رہے ہیں، کہیں سے دیکھ کے نہیں لگتا کہ آپ کسی کی پہلی دفعہ کوئی کام کر رہے ہیں یا مووی دیکھ رہے ہیں۔ بہت زبردست خوبصورت چہرے ہونے کے ساتھ ساتھ ٹیلنٹڈ بھی اتنے زیادہ ہیں، اور آج ہمارے شو پہ بھی بڑی زبردست ایک نئی اپ کمنگ مووی کی لیڈنگ کاسٹ موجود ہے، اور وہ کون لوگ ہیں، کون سی مووی ہے، وہ میں آپ کو ایسے نہیں بتاؤں گی۔ مان جاؤ نا، وزن لائک جو تجھ کو چھو لے گا وہ جل جائے گا، الیکٹریفائنگ ٹیم کچھ یہاں پہ بھی ہمارے پاس موجود ہے اور میں ان کو انٹروڈیوس کراؤں گی۔ سب سے پہلے جو ہمارے پاس موجود ہے، شی از بورن ان ایران، اس کے بعد براٹ اپ ان جرمنی، اور اس کے بعد انڈیا میں کام کر رہی ہیں، اور کام کرتے کرتے یہاں پر آ گئی، مان گئی یہاں پر کام کرنے کے لیے۔ کیسے آئیں، کیسے مانی وہ دیکھیں گے، اور کیسا رہا ان کا اس مووی کا سفر، سب سے پہلے انٹروڈیوس کراتی ہوں۔ وی ہیو ود اس الناز نونرز، السلام علیکم۔ تھینک یو فار کمنگ، اور بڑا زبردست آج کا شو رہنے والا ہے، بیکاز شو سے پہلے جتنی انرجی ان سب کے اندر سے ٹرانسمٹ ہو رہی ہے نا، وہ یہاں پر بھی پازیٹیو آ رہی ہے، اور ابھی ہم دیکھیں گے کہ ساری جو بیہائنڈ دا سین، بیہائنڈ دا کیمرہ کیسا رہا ان کے ساتھ، کیسی باتیں رہیں، اور جب ابھی ہم میوزک بھی پلے کریں گے آٹومیٹکلی جو ہے نا سارے کے سارے ہلنا شروع کر دیتے ہیں، تو ہم لوگ بھی دیکھتے ہیں وہ سارا کا سارا ہم اپنے شو پہ بھی کروائیں گے۔ دا نیکسٹ وی ہیو دا لیڈنگ کریکٹر فرام دا مووی مان جاؤ نا، عدیل چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم عدیل۔ السلام علیکم روبہ، ہاؤ آر یو؟ آئی ایم گڈ، ہاؤ آر یو؟ آئی ایم گڈ، اینڈ یو ڈو اے فینٹاسٹک شو ہیئر۔ Oh, thank you so much. And you have done a fantastic movie. ابھی ہم دیکھتے ہیں، I hope آپ کو پسند ہے، ان شاء اللہ ہم لوگ دیکھیں گے ضرور، اور سارا آپ کا 2 February کو اٹس ریلیزنگ رائٹ آل اوور پاکستان، تو ہم وہ بھی دیکھیں گے، سارے پریمیئرز کے بارے میں بات کریں گے، اور اس کے بعد بڑی پیاری سی بڑی ڈیلیکیٹ سی بہت سا کام کری ہیں، بہت جگہوں پہ نظر آ رہی ہیں، اسٹارٹنگ ود دا تھیٹر اینڈ دین ڈراماز اینڈ مووی، ویسے تو ڈیبیو مووی ہے بٹ ہر جگہ پہ آج کل نظر آ رہی ہیں۔ وی ہیو ود اس ہاجرہ یاسمین، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، تھینک یو سو مچ فار دوز کائنڈ ورڈز۔ او یو آر سو لائک، یو لک سو پریٹی اینڈ ڈیلیکیٹ، اور ساری چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں، آپ پتہ نہیں کیوں جب میں یہ بات کر رہی ہوں سارے کے سارے کمنٹ جیسے کو دیکھ رہے ہیں، کوئی لڑائی چل رہی ہے سب کے؟ نہیں، بیکاز میں ایکچولی کاسٹ میں میری ہائٹ سب سے چھوٹی ہے، او تو مطلب ایک نو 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 نہیں، ویسے کوئی بات نہیں ہے، آئی لو دا وے اٹ از، بٹ ویسے ہم لوگ مطلب اس چیز کا مذاق کافی اڑاتے ہیں، لائک وی ہیو فن ود اٹ، لائک آئی ایم اے فن پیکیج فار دیم، سو ایک پیکیج، کمپلیٹ پیکیج ہے، سو سو کیوٹ، وہی نا میں کہہ رہی ہوں، لیکن ہر جگہ ویئر ایور شی از سچ کیوٹ اینڈ ایڈوربل تھنگ۔ اینڈ نیکسٹ وی ہیو دی سیکنڈ لیڈنگ کپل کے ساتھ ہمارے پاس آج موجود ہیں ایاز سمو، جو کہ بہت سی موویز میں بھی کام کر چکے ہیں، اور اس میں بھی نظر آ رہے ہیں بڑے انٹرسٹنگ کریکٹر کے ساتھ، ویلکم کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک، یہاں پر کتنے سوپر بن کے آرام سے بات کر رہے ہیں، آہستہ آہستہ وہ ہمارے سامنے ہماری آڈینس کو آہستہ آہستہ دیکھے گی، لیکن ہم تھوڑی دیر سے دیکھ رہے ہیں اور دیکھ کے سوچ رہے ہیں۔ ان کے ساتھ جو موجود ہے، ہی از دا لیرسسٹ اینڈ دا کمپوزر آف دا میوزک، جو کہ اتنا زبردست تھا، سنتے ساتھ ہی اندر وہ جو گیت آ رہی ہوتی ہے نا اس مووی کے اندر، انہوں نے میوزک دیا ہے، کمپوز کیا ہے، لیرکس دیے ہیں۔ وی ہیو ود اس آصم رضا، السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ اینڈ ویلکم ٹو زندگی کے رنگ۔ تھینک یو۔ سو بڑا امیزنگ، یہ مجھے تو دیکھ کے اتنا مزہ آ رہا ہے، میرا دل چاہے تھوڑا تھوڑا اور میوزک کے اوپر جائیں اور ہم لوگ دیکھیں، لیکن ہم ساتھ ساتھ باتیں کرتے ہیں۔ الناز، ہاؤ واز یور ایکسپیرینس، کیسے مان گئی آپ؟ کیسے مان گئی تو یہ عدیل بتائے گا آپ کو، اچھا، لیکن ایکسپیرینس ہیز بین گریٹ، جسٹ گریٹ۔ آئی نیور تھاٹ آئی ول ہیو سچ اے گریٹ ایکسپیرینس ان پاکستان۔ واو دیٹس امیزنگ۔ سو مووی کے بارے میں بتائیے، کیسا رہا، کیا ہے ایکچولی؟ میں تو جتنا دیکھے تو لوگوں کو بھگا رہی ہیں ہماری جنریشن کو، نہیں اس میں کچھ اچھے میسجز بھی انہوں نے دیے ہیں، لیکن مووی کا ایکسپیرینس ایکچولی بہت اچھا رہا، میری بھی ڈیبیو فلم ہے پاکستان میں، اینڈ آئی ایم ایکچولی یو نو سو گلیڈ دیٹ آئی گاٹ ٹو ورک وتھ مائی ڈائریکٹر عابس رضا، ہو ہیز ایکچولی گاٹ دا بیسٹ آؤٹ آف می، یو ول سی می ایک میرا ڈفرنٹ آپ دیکھیں گے ایز این ایکٹر، جو میرا پرسونا ہے
लेकिन मूवी शूट करते हमें बहुत मज़ा आया, सारे एक्टर्स एंड कैरेक्टर्स जो थे देवर रियली गुड। अच्छा इट्स अ कॉमेडी मूवी राइट, सो कभी कभी बंदा खुद सीरियस होते हैं और उनके अंदर वो ह्यूमर का नहीं होता। आई थिंक इट्स अ हॉरर थ्रिलर, जो शाय है उसको इस फील्ड में आना ही नहीं चाहिए, आना ही नहीं चाहिए। As an actor, you have to be like completely. एक दिन जो यू आर नॉट फीलिंग, लेकिन आई थिंक इन आवर ग्रुप वी नेवर हैड समथिंग लाइक दिस. Yeah. Actually, all of us, we compliment each other really. Yeah. So that's the perfect and, thing, jab ek team ban jati hai na. And the good thing was ki aapas mein kisi ka bol ek jealousy factor nahi hai, koi negative vibes nahi. That is very important while you're on the set. Otherwise, We played a lot of pranks on set, no? Oh Lord, ye sabse zyada. Okay, pranks. What was the like the best prank? बहुत कुछ. एक दफा तो हम like चेस सीक्वेंस कर रहे थे, मैं अदील हाजरा और नाज हम भाग रहे होते हैं, तो वो करके ना नाज थकी हुई, मतलब एक बहुत लंबे टेक होता है तो नाज थकी हुई ना, वो असिस्टेंट अम्ब्रेला लेकर मुँह उससे में जा रही, मैं पीछे जा रही ना डॉग बाइट के She was about to kill me. हाँ, I was actually, I saw that it's actually something, so I turned, वो वीडियो भी है ना सोशल मीडिया पे, मैंने सर अभी तो नहीं कुछ कर सकती, ठीक है तो चलो अभी वरना वन आई वुड हैव गिवन इट। मैंने बहुत लोगों को पेंट किया, कभी कभी काम करते करते कुछ सीरियस हो गया ड्यूरिंग दिस टाइम, या फिर मतलब जिस नो इमोशनली या फिर जैसे गुस्से से वाले अच्छा गुस्से वाला इमोशनल वाला ये सीरियस वाला था। हां ये इमोशनली फिर जब इसे पूछते ना कि आई एम अ मेथड एक्टर, I follow Al Pacino and you know. Acha. I'm a method actor. What halo mein? Al Cappuccino. Al Cappuccino. सबसे ज़्यादा नखरे कौन करता था? कि अब मूड नहीं है, अब ये नहीं हो रहा, अब दोबारा नहीं करना, अब थक गए हैं, अब कल करेंगे, लेट हो जाएंगे। नहीं नहीं एक्चुअली अच्छा नहीं, वैसे एक आधा है नाच करती नहीं नहीं और शी इज सेइंग वो कह रहे नहीं करती नहीं इसके नहीं नहीं बस ताकि इसके नखरे सही बात पे होते थे, गलत डिमांड सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये तो रूपा ये इसको भूख बहुत लगती माशाल्लाह। अच्छा माशाल्लाह कहां मतलब लगता नहीं जाता कहां पे ये डिलीट कर देती खाती मतलब खाती डिलीट माशाल्लाह पूरा पूरा बकरा खा जाती सारा डिलीट पूरा बकरा हर एक घंटे बाद एक टेक हुआ वैनिटी मार के बैठे अच्छा खाने में क्या है खाने में क्या है This is a very famous line of ours. अच्छा खाने में क्या है? हाइपर मेटाबॉलिज्म तो आपके साथ सारे के सारे बाकी जितने लोग रहते हैं उनका क्या बनेगा अगर वो आपके साथ इसी स्पीड के साथ खाते रहेंगे तो? इसकी वजह से हम बेचारों को भी खाना मिल जाता था। हाँ ये इतनी मजबूरी हम खाते थे। अच्छा चले कमिंग टू द फिल्म एंड द स्टोरी, क्या चल रहा है इसके अंदर, क्या क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है मैं आप बताएं सर, मैं कैसे बात कर सकती हूँ जब आप इधर हैं? सबसे सुनते हैं, सबकी ज़बानी सुनते हैं जी प्लीज। इस फिल्म में वही कुछ हो रहा जो होना चाहिए। अच्छा मोहब्बत हो रही है, मोहब्बत होना चाहिए, मोहब्बत हो रही है, इश्क हो रहा है, रोमांस हो रहा है, लड़ाई हो रही है, तो हर मूवी में हो रहा है, फिर ऐसा क्या खास? इसमें बड़ा पाकीज़ा रोमांस है पटरी से ट्रेन हमेशा उतर जाती है भाई। बेसिकली इस फिल्म के अंदर जो बेसिक हम एक मैसेज दे रहे हैं वो ये है कि एक्चुअल जो रानिया कैरेक्टर है जो नाज प्ले कर रही है वो एक ऐसी लड़की है जो शादी और प्यार इन सब के अगेंस्ट है। अच्छा अच्छा अक्सर मूवीज आपने देखा होगा इस तरह के बड़े कैरेक्टर्स दिखाए जाते हैं, बड़ा वो ना बोल्ड होती है, सेल्फ एम्पावरमेंट के नाम पर उसको दिखाए जाते हैं, वजह कोई नहीं बताता कि क्यों। अच्छा इस फिल्म में हमने वजह लॉजिकल वजह कि किस वजह से ये मतलब ये लड़का जो है उसके पीछे पड़ा हुआ है तो नहीं पसंद करती, हाथ धोकर करना भी नहीं चाहिए हाथ धोकर। अच्छा सिर्फ उस लड़के की वजह से इनकार कर रही है सबको कर रही है? नहीं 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 सर, या फिर ही हैज डन समथिंग, ये रानिया के बिलीव्स हैं कि शादी नहीं करनी चाहिए, शी डजंट नीड अ मैन इन हर लाइफ, दैट दैट्स व्हाट शी बिलीव्स, शी कैन स्पेंड हर लाइफ ऑल अलोन जस्ट लाइक एलवी फॉरएवर अलोन। ओह गॉड, तो यहां पर ये क्या, ये इसने बिल्कुल अगेंस्ट क्या हुआ, और हमारा जो ट्रैक है वो मतलब हम चारों दोस्त हैं, अब हमारा ट्रैक ये है कि हम दोनों दूसरे को पसंद करते हैं, इतनी सुने भाई, इतनी सुने, बता दो, हाँ नहीं बता, सब बता दो, सब बता दो,
एंड बता दे कब एंड बता दे भाई, मासूम सी लव स्टोरी है हमारी, बहुत मासूम मासूम सी भाई। एक्चुअली मैं पाकिस्तान के वो 95% लड़के जो फ्रेंड जोन हो जाते हैं ना, मैं उनको रिप्रेजेंट करता हूं। हां पहले फ्रेंड जोन था ये, आखिर में अयाज जो है दिल्ली पर बैठ के बारात भी तो देखे। हां बिल्ली बिल्ली ओ गॉड, वो बिल्ली अदील बना है। सो व्हाई अ बिल्ली, वेल ही चोज दैट कैरेक्टर। ओ ओ नो नो कंफ्यूज हो गया। हां लोग घोड़े घोड़े पे जाते हैं, ये आई एम सो सॉरी, ये ऐसे ही है। It was on set the same way. तो ये बहुत अच्छा है कि एक दूसरे आप एनर्जी बने रहते हैं, दूसरे एक दूसरे को पंप करते रहते हैं, that's perfect. और अदील के हाथ पर हर वक्त खजूरों का डब्बा होता था। हाँ खजूर खजूर चाहिए खजूर खजूर during the movie क्या बात? जैसे वो बस में सिग्नल पे बेचना शुरू कर देते थे, दस रुपए दस रुपए। मैं क्या करता था कि मैं ना डीओपी को और डायरेक्टर को खजूरें खिलाता था बहुत ज्यादा, ताकि शॉट्स जरा अच्छे मेरे लिए। I used to bribe them. So why only खजूरें? खजूरों में ऐसी क्या खास बात है? इनका पसंद बहुत है। अरे भाई सस्ती रिश्वत दे रहे हैं। भाई अजवा थी वो अजवा। लेकिन हाँ उनको पसंद है। चॉकलेट्स को बुके को एनीथिंग नहीं खाते नहीं, but it's more healthy, it's more natural. अच्छा जहाँ तरह से उनका हमारे डायरेक्टर साहब actually too much into sports and health. अच्छा हर चीज का ख्याल रखता है, बड़े सीरियसली प्रेजेंट करते हैं, सारा कुछ बताते हैं। देखो सारा सीरियस माहौल में बता रहे हैं, बिल्कुल इसी तरह की सीरियस भी जाएगी मूवी, हम भी देखेंगे। नाजिन बड़ी जबरदस्त बातें चल रही हैं और हमारे साथ बड़ी जबरदस्त मान जाओ ना की टीम मौजूद है, और जहां हम उनका म्यूजिक सुन रहे हैं, म्यूजिक सुनते साथ जैसे मैंने कहा एक एक्स्ट्रा एनर्जी हमारे अंदर एक एक्स्ट्रा वाइब्स आ रही है। तो आसिम रजा से बात करते हैं, इतना जबरदस्त आपने म्यूजिक दिया है, आपने सारा कुछ लिरिक्स लिखा है, कितना टाइम लगा, किस तरह से, व्हाट केम इन योर माइंड, किस किस्म की म्यूजिक आपने इन स्पेसिफिक ज़हन में रखकर बनाया? ये जो वेडिंग सॉन्ग है इसके लिए तो ये था कि सबसे पहली चीज़ जो मेरे माइंड में थी, ऑलरेडी अस्मा बास वो रोल भी कर रही थी, तो मेरा एक्चुअली थोड़ा सा डिफरेंट है स्कूल ऑफ थॉट, मैं सिंथेटिक अरेंजमेंट्स की बजाय जो एक्यूस्टिक और लाइव इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उस तरफ थोड़ा वो करता मूव एज अ लिरिसिस्ट कंपोजर। तो अस्मा को, शी इज़ अ वेरी गुड सिंगर एज वेल, तो उनको जो है अस्मा बास को एज अ वोकल्स यूज़ किया और उनके अंदर इतनी एनर्जी थी कि वो बहुत ज़्यादा फिर उसको जो है वो मैच करने के लिए काफ़ी प्रॉब्लम्स हुई। हमने बहुत सारे यंग सिंगर्स जो थी जो कि अल्नास के ऊपर वो सारे सॉन्ग का जो पोर्शन है तो वो यंग वोकल्स चाहिए थी, तो काफ़ी लोगों को ट्राई किया जो कि उसको मैच कर सकें, तो इट वॉज वंडरफुल। It was good. So, आपका मतलब बड़ा जबरदस्त ये सॉन्ग है और मेरा दिल चाह रहा है कि हम थोड़ा सा प्ले करें, और जब हम इसको प्ले करेंगे तो फिर ऐसे कैसे हो सकता है कि उसका परफॉर्मेंस ना हो, oh, yes. है ना जबरदस्त। उन्होंने भी सबसे पहले वहां से आया, ओ यस, तो फिर कौन यही करेगा? नहीं नहीं जहाँ इतनी मेहनत से उन्होंने वॉइस को मैच किया है तो फिर हम लोग भी तो देखें डायरेक्ट लाइव में के कैसा जाता है, सो हम ट्राई करें देखें हम। यस अल्नाज इज ट्राइंग टू बी शाय बट शी इज नॉट, आई नो दैट, थोड़ी सी एक्स्ट्रा एनर्जी आ रही है, इफ यू वांट एनी म्यूजिक टू बी प्ले, अयाज का सोलो डांस देखेंगे हम। हां हां मजाक वाली क्या बात है, इज अ वेरी गुड बट भाई इस सेट पर सबसे अच्छा डांसर खुदकश डांसर कहते हैं इसको, खुदकश डांसर है ये, कोनी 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 मारी है, मुझे लाते मारी है, नाच को भी बहुत कुछ सिखाया आपने, कोनी के बाद क्या हुआ? कोनी मैं तो डांसर हूं, कोनी के बाद क्या हुआ? दोनों क्या करते हैं कि ये बिल्कुल ही बाजू के साथ जुड़ के डांस करते हैं, फिर मैं ऐसे घुमाता हूँ ऑटोमेटिकली जो है ना फिर दूर होता है। आई नीड माय स्पेस, ठीक हुई इसकी आई साइड, देखिए उससे पहले मुझे नहीं पता मेरी ग्लासेस फिर एक और कोनी की जरूरत है, बैलेंस हो जाएगा। सो हाउ अबाउट यू, मुझे तो थोड़ी एक्स्ट्रा, जब गाना बंद हुआ ना तब मुझे एक्स्ट्रा जो एनर्जी आ रही है ना, चलो कोनी कोनी चलो कोनी, नहीं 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 कोई एक थोड़ा सा म्यूजिक हो जाना चाहिए ना यार, बिजली बिजली बिजली
बहुत जबरदस्त यहाँ से पड़ती थी टांगे पर्सनल स्पेस थी रंग लगा में मैंने इसको बड़ा मारा रंग लगाने मारा है, बिजली में मारा है, इस बेकार में मारा है। असल में ये पता क्या करता था? ये बिल्कुल ही टांग के साथ मेरी चिपक के डांस करता था। कि मुझे बताओ मलाल। कि मुझे नहीं पहले मेरी बात थी ताकि मुझे मूव करना ना पड़े, मैं इसकी टांग के साथ लिपट जाऊं, तो जहां जाएगा मैं खुद ही मूव करूं। अब मैं बता दो करते क्या है भाई डांस का स्टेप है ये इतना दो भाई ये दो तो सही रहता इतनी लंबी कर देना मेरा थोड़ी कसूर है असल में अदील बहुत ही हाउ डू यू से इट इन इंग्लिश क्यूट है नहीं नहीं हाउ डू यू से मेंटल नो सुसाइडल व्हेन यू आर इंपल्सिव नहीं बाबा यू नो इट when you hit yourself all the time when you clumsy he is very clumsy हाँ इसलिए चलिए ये देखिए रहने वाले throughout the life में चलता है दिल या ये सब इसी इन्हीं songs के उसमें था बिल्कुल आप सबने मैं कहती हूँ मुझे यहाँ इतना मजा आ रहा है मैं तो जा रही हूँ देखने के लिए आप लोगों ने भी जरूर जाना है ये मूवी देखने के लिए टेल मी अबाउट योर कैरेक्टर रूबा कैरेक्टर से पहले आज आप हमसे वादा करें कि आप सेवन न्यूज़ के सारे लोगों को फिल्म दिखाने लेके जाएंगी नेशनल हॉस्पिटल जितने डॉक्टर हैं मरीज हैं सबको मूवी दिखाने मरीज मरीज सेंटर में जा जाएंगे मैं अपने मरीजों को ले लेके जा रही खुद सेंटर पे ले जाऊं उससे उनको बहुत बड़ा इस्तेफादा होगा ठीक है मुझे कोई सीपीआर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी कोई इलेक्ट्रिक शॉक नहीं देने बात जाना दिखा दो मूवी देख के जाकर एक टांग पड़ेगी और सारे उनका काम हो जाएगा एनेस्थेटिक को नहीं भी एग्जैक्टली मैं तो लगी रहूंगी जो एक सीपीआर करने पे वहां पे दिल का एक हाथ भी जाएगा ठीक हो जाएंगे सब सब के सब ठीक ही हो जाएंगे सो कैरेक्टर्स के बारे में बताएं मेरा तो अभी मूवी के अंदर जो कैरेक्टर मैं क्यों हमेशा ही मुझे हीरो आप लंबी है ना सबसे आई लव इट व्हेन शी टॉक्स इट आई लव इट She becomes such a Pathan. बहुत जबरदस्त क्यों We both love her. Allah. अच्छा रानिया मेरा कैरेक्टर का नाम रानिया है और रानिया तो जैसे आपने ट्रेलर में देखा है वो शादी के खिलाफ है और मैं ज़्यादा तो बता नहीं सकती रानिया के बारे में लेकिन ये तो ज़रूर बता सकती हूँ कि वो जैसे अलनाज अपने ज़िंदगी को अकेली जीत सकती है वो भी मेरा कैरेक्टर एक बहुत ही एक शरीफ घराने का और लड़कियों में उसको बिल्कुल कोई इंटरेस्ट नहीं सिर्फ एक दोस्त के अंदर उसको इंटरेस्ट होता है एंड यू नो हाउ ही फॉल्स इन लव विद हर और फिर उसको मनाने के लिए उसको क्या क्या करना पड़ता है किन मुश्किलों से गुजरना पड़ता है किस किस को कोनिया और ठुड्डे मारने पड़ते हैं दिस मूवी इज ऑल अबाउट दैट जबरदस्त वो तो हम देख ही रहे हैं बड़ा मजा आ रहा है इन कोनियों और ठुड्डों का भी क्योंकि बाकी भी उसी तरह एंजॉय कर रहे हैं जहां जहां आपकी आई साइट पंजाबी और उर्दू मारना ठीक लगता है हम सबके अंदर एक बहुत बड़ा पंजाबी है डर नहीं है इंटेंसिटी है पावर है स्ट्रेंथ है हाजरा सो व्हाट इज द कैरेक्टर बेसिकली मेरा कैरेक्टर एक बहुत ही हार्टलेस रोमांटिक लड़की का है हार्टलेस यू डोंट लुक लाइक वन नहीं हार्ट
उसका मतलब ये है बस कि उसका जो है ना मुझे नहीं पता कि मुझे पसंद करती है और तो भाई जब आपको इतना पता है कि वो कर सकती है किसी से भी कर लेगी तो ट्राई भी नहीं कर रही ऐसे ऐसे लग रहा है दोस्त मना कर देगी रिजेक्ट कर देगी फियर ऑफ रिजेक्शन सारी जिंदगी वही लेके बैठा बताऊंगा अहिला बता तो देते ट्राई तो कर लेते चले हम ब्रेक के बीच में इसको ट्राई करके देखते हैं बाद में देखते हैं होता क्या है बड़ी देर से मनाने की कोशिश कर रहे हैं कह रहे हैं कि मान जाओ पर पता नहीं मानते हैं कि नहीं मानते मैंने सुना है कि अदील की आवाज़ बड़ी अच्छी है बड़ा अच्छा गाना गाते हैं हम तो मना रहे हैं लेट्स सी कि मानते हैं कि नहीं लेकिन उनके साथ साथ ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किए जैसे यहाँ पर हम पहले बात कर रहे थे एक छोटा सा पैकेज है जिसकी बड़ी खूबसूरत आवाज़ है गाने के अंदर बड़ा मेन इन्होंने सॉन्ग गाया है और अभी हम उनसे लाइव भी सुनेंगे शी इज़ एन अपकमिंग सिंगर और बड़ी खूबसूरत सी आवाज़ है वेलकम करती हूँ सहर गुल खान मौजूद हैं हमारे साथ अस्सलाम वालेकुम सहर मैं बिल्कुल ठीक हूँ आप कैसी हैं देख के नहीं मुझे लग रहा कि कहीं से इतनी कोई प्यारी सी खूबसूरत सी आवाज निकलेगी कैसे ढूंढा किस तरह मिल गई ये आसिम को और बड़ा जबरदस्त सॉन्ग है मैं यहाँ पर चाहूंगी लेकिन उससे पहले मुझे बताइए कैसा रहा आपका ये सफर बहुत अच्छा रहा और ये मेरा फर्स्ट सॉन्ग है जबरदस्त आई एम सो मच एक्साइटेड अबाउट इट मैंने स्टार्ट अपना ऑडिशन दिया था एक आसिम सर को अच्छा फ्रॉम इस्लामाबाद पठान फैमिली से बिलोंग करती हूँ अच्छा तो काफ़ी स्टार्टिंग में थोड़ा सा डिफिकल्ट लगा था परमिशन वगैरह के सिलसिले में यू नो लेकिन फिर पापा ने जब मेरा कॉन्फिडेंस देखा लाइव परफॉर्मेंसेस देखी तो पापा ने फिर परमिशन दे दी नहीं डेफिनेटली जहाँ टैलेंट मौजूद हो वो कहीं धक्का छुपा नहीं रहता दुनिया के सामने आके ही रहता है और बड़ा खूबसूरत बड़ा ज़बरदस्त गाना गाया उसी के बारे में आप खुद ही हमें बताएं इट्स अ सैड सॉन्ग और इसके जो लिरिक्स हैं वो आसिम सर ने लिखे हैं और जो कंपोजिशन है वो भी आसिम सर की है म्यूजिकली सब अरेंजमेंट प्रोड्यूसर हैं बिल्कुल जी बिल्कुल जी वहीं पे डायरेक्ट जा रहे हैं हम उन्हीं से पहले पूछ रहे थे वो मुझे अभी ब्रेक लगा था गाने के बारे में मेन सॉन्ग बिल्कुल और अभी अयाज भी बड़ा इसको कह रहे थे कि जी सबसे अच्छा सॉन्ग वो वाला है ना वो इनका भी फेवरेट है आसिम से पूछते हैं और उसके बाद हम सुनते हैं सहर से जी आसिम मेरा तो लाइफ टाइम मेन सॉन्ग इस मेन सॉन्ग के बारे में आप क्या कहेंगे द मेन सॉन्ग मेरा तो लाइफ टाइम जो फेवरेट सॉन्ग की लिस्ट है उसमें ये है क्या बात है सही कह रही है सही कह रही है आज क्या आप ऐसे इस तरह से मेरा टेस्ट कितना अच्छा है मेरा भी फेवरेट है ठीक है जी हम भी देखते हैं अयाज का भी होना चाहिए ओह डेफिनेटली बहुत जबरदस्त बहुत जबरदस्त बहुत खूबसूरत एक तो गाना ऊपर से आवाज में देखिए कोई ना छोटी सी पतली सी के अंदर से कैसे आवाज में निकल रही है बहुत कमाल बहुत अच्छा इसका मैं सॉफ्टवेयर चेंज किया है वो लगता है नजर आ रहा है आसिम रजा की कोई ना कोई हम प्लान कर रहे हैं वैसे अदील के पास इतना टाइम होता नहीं इस मूवी में दो गानों के लिए रिक्वेस्ट किया था मैंने बट ही वॉज डूइंग ड्रामाज एट द सेम टाइम बल्कि मैं एक दफ़ा वैन में जब पहुंचा हूं तो ही वॉज डूइंग आइसिंग ऑन हिज फेस सो तो इसके लिए जो आपने बोला ना अभी के एक वर्जन करने के लिए तो इंशाल्लाह वो करते हैं यू गाइस हैव टू प्लस इसका एक अनप्लग्ड वर्जन होना चाहिए अदील मैंने दो दफा रिक्वेस्ट किया था इस फिल्म के दो सॉन्ग पर अदील नहीं माने अदील मानने का नहीं इसके पास टाइम नहीं था अदील का मेरा तो एक बड़ा मतलब टीनेज से एक रिश्ता है फ्रॉम द बॉम्बे व्हेन यू वर साइंड विद द सेम कंपनी 15 साल का था ये किस के थी क्या परफेक्ट आइडियल एज डिफरेंस है ना ये वाला जीरो छुपा ले जितनी छुपा ले शायद तो बुड्ढे ही होते जहाँ तो सारे के सारे एक ही डायरेक्शन में रहे अभी जैसे ब्रेक से वापस आके मैंने अदील से कहा कि हम बड़ी देर से मनाने की कोशिश करें अदील मान जाओ क्यों ना यहीं पे हम लोग थोड़ा सा ट्राई कर लें एक्चुअली इतना अच्छा इंटेंस गाना इन्होंने गाया है कि उसके बाद कोई बात नहीं जा जो मेरा लेके स्टार्ट कर जो मैं गाना गाने लगा वो बिल्कुल ही एक डिफरेंट जोन रंग के अलावा भी और कोई बात नहीं रंग चल उसके अलावा लिरिक्स नहीं आते कोई नहीं हम तैयार हैं। आपने उसमें जो कहा था मैं रिहर्सल करके आया चल पाऊंगी। ऐसे तो हम मरवाते पड़े।
उस दिन तो बोला था तू कर ओके सो दिस सॉन्ग इज पता नहीं यहां से जाने के बाद रियाज का क्या हाल कर दिया जाएगा लेकिन यहां पर हम लोग सही सलामत भेजेंगे आपके सामने अभी हम चलते हैं दिल की तरफ तो बहुत जबरदस्त बहुत कमाल क्या खास रंग मैंने कहा था जैसे हम आए और यहां से भी आ गए भाई हमारी उम्मीदों के पूरे मुताबिक गाया इसने इस बात का ख्याल आपको नहीं पता पर इनसाइड जोक फाइन शायद मैं इसके बाद पता कर सकूं इनसे व्हाट इज दैट जोक लेकिन बहुत जबरदस्त रंग हमारे पूरे के पूरे शो में आज बिखरे और आपने भी यकीनन बहुत एंजॉय किया होगा और मेरी तरफ से मैं और मेरी पूरी टीम तो लाजमी देखने के लिए जा रही है और आप लोगों ने भी लाजमी जाना है बहुत मजेदार गाने स्टोरी और इनकी टीम और इनकी आपस की केमिस्ट्री जो कि ऑफ एयर ऐसी है तो ऑन एयर कितना ही मजा आएगा नाज़रीन इसी के साथ इजाजत चाहती हूँ इंशाल्लाह नए दिन नए गेस्ट के साथ मुलाकात होगी डोंट फॉरगेट टू वॉच मान जाओ ना मेरी तरफ से भी सबके लिए नाज़रीन मुझे बहुत मजा आ रहा है मुझे कहीं से नहीं लग रहा कि मैं शो कर रही हूँ इनके साथ बैठ के आई थिंक आई एम अ पार्ट ऑफ देयर टीम एज वेल नाज़रीन रुके वो सारे के सारे जा रहे हैं हम भी जा रहे हैं देखने के लिए डोंट फॉरगेट टू वॉच 2 February को सब ने देखना है मान जाओ ना ओके नाज़रीन मेरी ये लोग तो नहीं चुप करेंगे नाज़रीन मेरी तरफ से हम सब की तरफ से अल्लाह हाफिज़